हेलो गाइस, आप देख रहे हैं आई लव किचन मोनिका। आई लव किचन में आपका स्वागत है। आज हम अपने किचन में बनाएंगे अदरक की रबड़ी, जो कि खांसी जुकाम के लिए काफ़ी अच्छी रहती है। अगर आप इसे बनाएंगे खाएंगे, अगर रात को आप इसको बना के खा के सो जाएंगे, तो अगर आपको खांसी है काफ़ी पुरानी है तो वो ख़त्म हो जाएगी। आप इसे 2 से 3 बार खाएं और खांसी बंद। खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छी रहती है। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं रबड़ी को। हमने एक कद्दूकस ले लिया है, इसमें हम अपनी अदरक को धो के घिस लेंगे। घिसने के इसको हम अच्छे से घिस लेंगे, बारीक वाले साइड से ही मैंने इसको घिस लिया है। अब इसके लिए हम रख लेंगे थोड़ी सी अदरक, ये थोड़ी सी चीनी है। हमने कढ़ाई रख लिया, इसमें हम अपना दूध डालेंगे। ये मैंने दूध डाल दिया है। दूध डालने के बाद हम इसकी अब रबड़ी बनाएंगे। हम इसमें अदरक जब डालेंगे जब इसमें एक उबाल आ जाएगा, नहीं हम पहले डाल देंगे तो हमारा दूध फट सकता है, इसलिए हम अपनी अदरक को बाद में डालेंगे। देखिए ये मैंने दूध चढ़ा दिया है। जब इसमें हल्का हल्का उबाल आ जाए, अब इसमें उबाल आ चुका है, अब हम इसमें अपनी डालेंगे अदरक जो हमने कस के रखी है। ये कस जाएगी तो इसमें अब हम इसको पका लेंगे, अच्छे से हम इसको पकाएंगे। देखिए अब इसको हम अच्छे से पकाएंगे चलाते चलाते। किसी को बहुत पुरानी खांसी हो, जुकाम हो, ये जा ही ना रहा हो, तो उसके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है। और हम इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक इसकी थिक सी नहीं हो जाती है। ये देखो, ये देखिए अब ये थिक सी हो गई है काफ़ी। जब ये थिक सी होने लग जाए, ये कम से कम आध घंटा तक पकेगी। ये पकने के बाद ऐसी हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच चीनी। चीनी हमको ज़्यादा नहीं डालनी है, 1 लीटर दूध में 2 चम्मच चीनी बहुत है। ये मैंने 1 लीटर दूध लिया था और 2 चम्मच चीनी लिया है, और 1 अदरक का टुकड़ा लिया था, थोड़ा सा बड़ा साइज। आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, पर चीनी ज़्यादा ना लें, ज़्यादा मीठा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगता। क्योंकि दूध की भी एक अपनी मिठास होती है, दूध की एक अपनी मिठास होती है, तो फिर ज़्यादा मीठा हो जाता है। इसलिए हम इसमें 1 लीटर में 2 ही चम्मच चीनी डालेंगे। देखिए कितनी पक के गाढ़ी हो चुकी है। हमें इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, जमाना नहीं है, रबड़ी टाइप ही रखना है इसको हमें। अब ये देखो इतनी इसमें ये छींटे सी मारने लग जाएगी तो ये हमारी रबड़ी तैयार हो जाएगी। ये पककर बिल्कुल रेडी हो रही है। हम इसको चलाते जाएंगे। जो हमारे आसपास रबड़ी कढ़ाई में लगी हुई है, इसको हम छुड़ा के इसमें ही डाल लेंगे। देखो ये हमारी रबड़ी बनकर रेडी है। अगर आप इसमें काजू बादाम वगैरह डालना चाहें तो डाल सकते हैं, क्योंकि हम खांसी के लिए बना रहे हैं तो इसमें मैं कुछ नहीं डालूंगी। अगर आप टेस्ट के लिए बनाना चाहते हैं, वैसे ही खाना चाहते हैं, तो आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं इस रबड़ी में। मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं आप लोगों को अच्छे से दिखाऊं, ज़्यादा स्किप ना करूं अपनी वीडियो को। ये अब अच्छे से तैयार हो गई है हमारी रबड़ी। इसमें अच्छे से उबाल आ रहे हैं। अब ये हमारी रबड़ी पक के तैयार है। हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। देखिए इसे मैंने अपनी कटोरी में निकाल लिया है। इस पर मैंने थोड़ी सी अदरक दी है, डाल दी है। अब ये हमारी रबड़ी बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रबड़ी अच्छी
अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है हमें कमेंट में पूछ सकते हैं।